अब बस ये आखिरी गुब्बारा बचा है। हाँ, और सारे डेकोरेशंस और गिफ्ट्स भी तैयार हैं। मुझे नहीं पता था कि मेरे अंदर इतनी सारी हवा भरी है। कल सुबह जब ग्रैनी पीटर्स आएंगी तो उन्हें एक बहुत ही अच्छा सरप्राइज मिलेगा दोस्तों। हाँ, उसी को तो सरप्राइज पार्टी बोलते हैं, है ना? देखो तुम दोनों का तो नहीं पता, पर इतनी मेहनत करने के बाद मैं तो थक गया हूँ। चलो गुड नाइट दोस्तों। गुड नाइट। गुड नाइट। तकिए पर सिर रखते ही मुझे नींद आ जाएगी। ये क्या है? ओके, ये मेरी और मेरी नींद के बीच में रुकावट कौन आ गया है? लेकिन मैं अपने बड़े दिमाग और गहरे अनुभव और सोच की मदद से इस चिड़चिड़ी सी आवाज को किसी भी कीमत में अपनी तरफ पहुंचने नहीं दूंगी। खर्राटे सुनाई नहीं दे रहे हैं, खर्राटे सुनाई नहीं दे रहे हैं। ओहो, मुझे नहीं लगता कि इस तरीके से कुछ भी ठीक होने वाला है। मैं सोना चाहता हूँ और मैं तब तक नहीं सो सकता हूँ जब तक ये चिड़चिड़े बिना सुर और ताल के तंग करने वाले खर्राटे। ग्रैनी पीटर्स। शोर क्यों मचा रहे हो बेवकूफों? वो भी आधी रात गए। ओके, अगर हम में से किसी को भी कल की बड़ी सरप्राइज पार्टी में फ्रेश दिखना है तो हमें किसी भी तरह इन खर्राटों को बंद करना होगा। और लकीली मेरे पास एक जबरदस्त प्लान है जो जरूर काम करेगा। ग्रेट! तो प्लान क्या है? हमें ये करना होगा। सबसे पहले हम एक बड़ी सी सीढ़ी लेंगे जिसकी मदद से हम दूसरी मंजिल की खिड़की खोलेंगे। फिर गमी ऊपर जाकर डंडे पर लगे पंख से ग्रैनी के पैरों में गुदगुदी करेगा, जिससे गहरी नींद में सोई हमारी ग्रैनी और जोर से खर्राटे मारने वाली हाँ ग्रैनी पीटर्स हल्के से मुस्कुराकर जाग जाएंगी और अपने खर्राटे मारना बंद कर देंगी। है ना ये कमाल का आइडिया? अब बस भी करो दोस्तों, मैं जानता हूँ कि मैं एक जीनियस हूँ और मेरे आइडिया में कुछ गलत हो ही नहीं सकता। ग्रेट! तो शुरू करते हैं। Do you hear the loud noise? Are we under attack? Is it a monster or the sound of a truck? It could be a lumberjack cutting down trees, or it could be a swarm of mad killer bees. Is it outside or is it next door? It sounded to me like a lion's roar. Is it thunder I hear rumbling from afar, or is it the exhaust of a motor car? It's raining, it's pouring. Granny Peters is a snoring. She snored so loud it gave us a fright. She's been snoring hard all night. It's raining, it's pouring. Granny Peters is a snoring. She snored so loud it gave us a fright. She's been snoring hard all night. वैसे एक बात कहूँ तो तुम्हारा प्लान सुनने में ज्यादा अच्छा था। ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है, ऐसा ही है। रुको, क्या तुम्हें सुनाई दिया? क्या सुनूं? कितनी शांति है यहाँ। वही तो, आवाज नहीं आ रही ना। बुरा मत मानना, लेकिन तुम्हारी बात कुछ समझ में नहीं आ रही। जरा सोचो, कुछ भी नहीं सुनाई दे रहा। समझ गए, खर्राटे अब बंद हो गए हैं। ठीक है, सीढ़ी टूट गई है, लेकिन उस खिड़की तक पहुंचने का कोई और रास्ता जरूर होगा। इसलिए हमें चाहिए एक कमाल का आइडिया। और इस बार मुझे आया है कमाल का आइडिया। शुरू करने से पहले मैं बताना चाहता हूँ कि ये फिजिक्स के लॉज के खिलाफ है। तो कुछ ना जाने माने भी तो लॉज होंगे ना।
गाड़ी देता है। नहीं, हम ये क्या कर रहे हैं? मुझे ऊंचाई से डर लगता है। मैं तो भूल ही गया था कि कभी-कभी अलार्म भी धोखा दे देता है। नीचे उतारो। नहीं, पहले तुम कुकड़ुकू करके ग्रैनी पीटर्स को उठाओ, उसके बाद। कुकड़ुकू! लो, हो गया ना? फट गया। दोबारा फट जाता है तो क्या होता है? मैंने कहा था ना कि ये फिजिक्स के लॉज के खिलाफ है। वाह, मजा आ गया मुझे। वूहू! गमी, तुम ठीक तो हो ना? तुम्हें चोट तो नहीं लगी ना? नहीं तो गुब्बारे की तरह महसूस करने के अलावा सब कुछ एकदम बढ़िया है। और आप जाग गई, इससे तो मैं और ज्यादा खुश हो गया हूँ। चलिए, अब सुबह हो ही गई है तो हम सब आपको कुछ दिखाना चाहते हैं। ओह, मुझे जुकाम हुआ है। मैं खर्राटे तो नहीं मार रही थी ना? क्या? खर्राटे? आप? नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। ओके ग्रैनी, अब आप अपनी आंखें खोल सकती हैं। सरप्राइज! ओह, थैंक यू सो मच। मैं बता नहीं सकती ये मेरे लिए कितना बस खर्राटे मत मारना। हाँ, वो पक्का घर पे है। हेलो गमी, बताओ कैसे आना हुआ? हेलो दादी माँ, क्या मुझे फ्लावर मिल सकता है? हाँ ना, अभी लाई। ये लो गुलाब, लिली, ऑर्किड और चमेली के फूल। ये वो फ्लावर नहीं है जिससे मफिन्स बनाते हैं। अच्छा, ऐसा है क्या? आप भी मफिन्स बना रही हैं क्या? बेटा, मैं तो कुछ खास बना रही हूँ। एक मिनट रुको तुम, मैं बस अभी आई। ये लो, ये रहा आटा, ध्यान से कहीं गिर न जाए। पाम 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 पाम। बड़े शैतान हो। वो तो मैं हूँ, इसके लिए शुक्रिया दादी माँ। बड़े ही प्यारे हो। अरे ये क्या, तुम शैतान हैमस्टर्स ने मेरे जैगांटा रे को छेड़ा तो नहीं? कितना बड़ा चीज, कितने बड़े पीस, कितनी बड़ी स्ट्रॉबेरीज। इस जैगांटा रे की मदद से ग्रैनी पीटर्स का नाम भी कितना बड़ा होने वाला है। अच्छा, ये कैसे हुआ? मुझे तो सर्दी नहीं होती। आज मैं काला और हैरी को सरप्राइज दूंगा, एक बहुत ही बड़ा सरप्राइज। अरे ये क्या, मेरे मफिन्स कहाँ चले गए? ओ नहीं, ये क्या, फिर से खाली? मैं डिटेक्टिव नहीं हूँ, पर मैं जानता हूँ कुछ तो गड़बड़ है। अब तो बहुत हो गया। काला, हैरी! मैं बिजी हूँ, बाद में बात करते हैं। हैरी, क्या तुमने मेरे मफिन्स अच्छे कर दिए? गमी, ये ट्रे तो खाली है, इसमें मफिन्स कहाँ हैं? बिल्कुल सही, क्योंकि कोई इन्हें खा गया। वो तुम तो नहीं। बिल्कुल नहीं, पर लगता है उस बड़े हैमस्टर ने खाए होंगे। बड़ा सा हैमस्टर? ओह, ये तो सच में बहुत बड़ा है। वॉजी वॉकीज, ये तो बहुत ही प्यारा है। क्या मैं इसे रख ले? रख ले, रख ले, रख ले? पर ये आया कहाँ से? और उससे बड़ा सवाल ये है कि ये इतना बड़ा क्यों है? मेरा मतलब है, मैंने बड़े हैमस्टर्स देखे हैं, पर ये तो कुछ ज्यादा ही बड़ा है। मुझे बिल्कुल ठीक नहीं लग रहा है। ये तुम्हें पसंद करता है हैरी, ये तो छोटे मियाँ है। छोटे मियाँ नहीं, बड़े मियाँ। कितना बड़ा चॉकलेट चिप।
कितना बड़ा चावल का दाना! अजीब है, मुझे लग रहा था जैसे कि मैं अजीब बात है, मैंने तुम्हें इतना छींकते हुए पहले नहीं देखा। चलो बच गया। मैं तो रॉकेट बन गया। गमी, मैं कहना तो नहीं चाहता, पर शायद हमारे छोटे मियाँ। हमें किसकी वजह से छींक आ रही है? मुझे लगता है हमें छोटे मियाँ से एलर्जी है। कोई तो तरीका होगा जिससे हम छोटे मियाँ को रखें और हमें छींक भी ना आए। अच्छा, Gesundheit, what's making me sneeze? Is it hair in the air? A handkerchief, please? Is it dust up my nose? Achoo, tell me please. I can't stop the sneezing. What can it be? Achoo! Gesundheit, what's the smell that I smell? Is it bees? Is it flowers? I just cannot tell. Achoo! Achoo! Is it something I ate? Whatever it is, it now is too late. Achoo! Achoo! I can't stop sneezing. Achoo! Achoo! I can't stop sneezing. Achoo! Achoo! Gesundheit, something tickles my nose. An inch in my ear, a frog in my throat. Achoo! Oh no, is that a hamster I see? I guess I must have a hamster allergy. Achoo! कुछ काम नहीं कर रहा, लगता है काला से मदद लेनी होगी। काला? बोलो मेरे प्यारे दोस्तों। ये तो मजेदार है। हाँ बिल्कुल, मेरे पास तो सारे हैं, हर साइजेस के। ये कौन है? काला, ये मैं हूँ हैरी। हम इससे पहले हजारों बार मिल चुके हैं। हैरी, तुम नहीं। ये बड़ा हैमस्टर कौन है? ओह, ये तो हमारा दोस्त है, छोटे मियाँ। छोटे मियाँ? ये तो बहुत बड़े दिख रहे हैं। सुना है कुछ लोगों को हैमस्टर से एलर्जी है, तो क्योंकि ये इतना बड़ा है इसीलिए शायद। हाँ, बड्डे हैमस्टर्स, बड्डी एलर्जी। वड्डी वड्डी। समझ गई? मैंने कहा ना, ये इसी की वजह से हो रहा है। काश की कोई तरीका होता जिससे हम इसके साथ खेल पाते और हमें छींके भी। नहीं। नहीं। अब बात समझ में। ये इतनी बड़ी चीजें अचानक इतनी छोटी कैसे हो गई? दोस्तों, मुझे एक बहुत ही बढ़िया आइडिया मिला है। क्या कहा तुमने? काला, तुमने कहा था घर में ऐसी बहुत सी बॉल्स है ना? हाँ बिल्कुल, अगर हम भी काला की तरह बॉल में रहे तो छींके नहीं आएंगी। बिल्कुल सही। गुड आइडिया, पर इसके साइज का बॉल नहीं है। ये क्या? ये पीस के भी छोटे मियाँ छोटे हो गए। हेलो दादी माँ, मैं आपका फ्लावर लौटाने आया हूँ और इसे भी। आप क्या बना रही हैं? मैं तो बहुत ही कुछ खास बनाने वाली थी, पर मेरा प्लान चौपट हो गया। Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy. ओह, मेरी कमर दुख रही है। नेचर, कितना मजा आने वाला है। हाँ वो तो आएगा ही, इसीलिए तो हम यहाँ आए हैं। ये कुदरत वगैरह तो बहुत अच्छी है, लेकिन मुझे इससे ज्यादा पसंद है मेरा बिस्तर, मेरा तकिया, मेरी चादर और मेरा अपना कमरा। इन शॉर्ट, तुम्हें कैंपिंग पसंद नहीं? ओके, ये जगह एकदम परफेक्ट है। वाह, ये जगह तो सच में लाजवाब है। दोस्तों, यहाँ पर पाइपलाइन नहीं है, टॉयलेट नहीं है, इलेक्ट्रिसिटी नहीं है और वाईफाई भी नहीं है। हैरी, बस अब बहुत हो गया। तंबू गाड़ना शुरू करो। गर्ल्स का टेंट मैं लगाती हूँ। गमी और हैरी, तुम्हें कोई मदद चाहिए क्या? हमें, और वो भी तुम्हारी मदद की जरूरत। ठीक है। इसका मतलब तुम्हें तंबू गाड़ना नहीं आता है ना? ठीक है, माना कि हमने पहले कभी कोई तंबू नहीं गाड़ा है, लेकिन ये कितना मुश्किल हो सकता है। Wake up everybody,
it's a beautiful day. The sun is shining bright, don't let it get away. The fish are jumping, they're calling our name. Let's go on a journey and have fun and games. Let's go running, let's go fishing, let's go biking. Let's go swimming, let's go camping, let's get hiking. We'll pitch a tent to sleep in alright, and sing some funny songs at fire tonight. पक्का तुम लोगों को कोई मदद नहीं चाहिए? हाँ, चाहिए। मैंने तो पहले ही कहा था ऐसे करना होता है। हाँ, मुझे जंगलों में रहने का काफी एक्सपीरियंस है। अटेंशन! हैरी, तुम तकिए में हवा भरो, गमी खाना अरेंज करो, और ग्रैनी पीटर्स आप कैंप फायर जलाइए। ये मच्छर! वाह, नया डांस स्टेप है हैरी, सही है। ग्रैनी पीटर्स, कैंप फायर जलाने के लिए बस आपको 2 लकड़ियों को आपस में घिसना होगा। जैसे तुम कहो काला। मेरे लिए ये तभी काम करेगा जब 2 लकड़ियों में से एक माचिस की तीली हो। हरे पेड़, नीले नीले बादल, नीला वाटरफॉल, नीला वाटरफॉल। कम ऑन, तुम कर सकते हो कभी, तुम कर सकते हो। ओह, मैं थक गया हूँ, मैं नहीं कर सकता। फिर से नहीं। हाय हैरी, नहीं, मैं कोई डांस मूव नहीं कर रहा हूँ। खाना तैयार है, वेजिटेरियन डिलाइट। तो मार्शमेलोस खाते खाते म्यूजिक सुनना है या डरावनी कहानियाँ सुननी है? जब से हम इस जंगल में आए हैं, मेरी जिंदगी ही एक डरावनी कहानी बन गई है। रिलैक्स हैरी, एक मजेदार गाना हो जाए। उप्स, मजेदार गानों के कैसेट की जगह मैं गलती से भालू वाली कैसेट ले आई। शांत रहो हैरी, कंट्रोल। किसी को जले हुए मार्शमेलोस खाना पसंद है? चिंता मत करो हैरी, भालू इस एरिया में जल्दी नहीं आते, सांप आते हैं। मुझे घर जाना है। ओह, डरपोक बनना बंद करो हैरी, हम छुट्टी पर हैं और हम आज की रात यहीं रुकेंगे। तो मैं सोने जा रहा हूँ। क्या? हाँ, पहले यहाँ कैंपिंग के लिए बहुत लोग आते थे, लेकिन फिर यहाँ एक अनहोनी घटना घटी। कमी सबके सब कहीं गायब हो गए। क्या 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 हो गया हैरी? बस बहुत हुआ, मैं इस जंगल को और नहीं झेल पाऊंगा। हम वापस जाएंगे। मैं बस वापस घर जाना चाहता हूँ। देखो, मैं जानता हूँ कि तुम्हें यहाँ मजा नहीं आ रहा है, लेकिन सोचो कि अब तक जो हुआ उससे बुरा क्या हो सकता है। लो, हो गया।
मुझे इस वेकेशन से एक वेकेशन चाहिए। नेचर। चुप रहो। मजा आ गया। ग्रैनी पीटर्स, एक गाना हो जाए। ग्रैनी पीटर्स, मुझे आपकी भालू वाली कैसेट सुनने में कोई दिलचस्पी नहीं है। मुझे माफ करना हैरी, मैंने कोई कैसेट नहीं बजाई। क्या? बचाओ!